60 रुपए में मिलने वाला होटल रेस्टोरेंट का लच्छा प्याज आज बनाएंगे 15 से 20 रुपए में। तो देखो, सबसे पहले मैंने ले लिया है प्याज और प्याज को मैंने काट दिया है रिंग शेप में। इस तरह से काटने के बाद इसके लेयर अलग कर लेना है। फिर मैंने इसे डाल दिया है ठंडे ठंडे पानी में ताकि काफी लंबे वक्त तक ये क्रिस्पी बने रहे। फिर इसे पानी से निकालकर मैं इसमें डाल दे रहा हूँ लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर भी और चाट मसाला। थोड़ा सा मैंने इस पे धनिया भी डाल दिया है और साथ में नींबू मैंने डाल दिया है आधा निचोड़ के। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और निकाल